بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله أشد أذنا للرجل حسن الصوت بالقرآن من صاحب القينة إلى قينته گرامی قدر انتہائی رفعتوں کے حامل اصحاب علم و کمال قرآن کریم کی پاکیزہ نسبت اور عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ عنوان سے اللہ کے اس گھر میں موجود اور مجلس میں شریک دینی جذبے کے حامل میرے بزرگوں اور بھائیوں آج کی یہ مجلس مختلف نواحی سے اور کئی حیثیتوں سے تاریخ ثبت کر رہی ہے سب سے پہلی ایک تاریخ جو آپ کو یاد دلائیں بہت ممکن ہے مجمع کی اکثریت شاید اس سے واقف نہ ہو کہ بلسار کا یہ شہر اور بلسار کی یہ آبادی یہ وہ آبادی ہے جس کا قرآن کریم سے پرانا تعلق رہا ہے عراق کے شہر موصل سے اللہ کا ایک بہت ہی نیک بندہ حامل قرآن خوش الحان قاری جس کو لوگ قاری موصلی کے نام سے جانا کرتے ہیں وہ آپ کے بلسار میں رہے ہیں کہاں عراق کہاں موصل عرب میں پیدا ایک جوان وہ یہاں اللہ تعالیٰ کی کرم فرمائی شہر بلسار پر رہی کہ وہ بندہ صرف اور صرف اللہ کے کلام کے حقوق کو سمجھانے اور اس کی ادا کے لیے لوگوں میں دینی اسپرٹ بھرنے کے لیے ہزاروں کلومیٹر دور سے سفر کر کے بلسار پہنچا تھا پھر مقدر کی بات تھی ایک ایسا عنوان بنا جس کو ہم یہاں حذف کر رہے ہیں جس کی وجہ سے پھر وہ راندیر تشریف لے گئے بڑے خوش الحان قاری تھے بہت عمدہ تلاوت کرتے تھے ان کے حالات میں لکھا ہے ان سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے زندگی پر اللہ کے کلام کو حسین آواز میں تلاوت کیا ہے کوئی ایسے یادگار واقعات بھی آپ کی جھولی میں ہیں تو فرمایا کہ مجھے یاد ہے کہ میں موصل کے شہر کے قہوہ خانوں میں رات میں گیا ایک قہوہ خانے میں لوگ قہوے میں مصروف تھے اور جب میں پہنچا کچھ لوگ جو مجھے جانتے تھے انہوں نے مجھ سے تلاوت کی درخواست کی میں نے جب ہم آپ جانتے ہیں کہ قہوہ خانے میں لوگ کس مزاج کے ہوا کرتے ہیں اور کس نیت سے جایا کرتے ہیں وہاں غفلتوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا ہے لیکن ایک اللہ کا بندہ جب پوری اپنی دل سوزی سے اور دل کی تمام تر گہرائیوں سے خدا داد نعمت سے اللہ کے کلام کی تلاوت کرتا ہے وہ فرماتے تھے کہ قہوہ خانوں میں موجود سارے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ ان کے آنکھیں نم ہو گئی تھی تاریخ کا ایک ناحیہ تو یہ ہے جو بلسار سے متعلق ہے ہم نے کہا کہ آج کی یہ مجلس کئی اعتبار سے اپنے میں ایک تاریخ رکھتی ہے
दूसरी एक तारीख ये है भाइयों कि सन 1985 में हमने अपनी ज़िंदगी की पहली तरावी इसी मस्जिद में सुनाई है। मुझे जब हमारे इन अजीज़ों ने आज के इस प्रोग्राम के लिए फ़ोन से दावत दी तो मैंने अपने दिल में ये सोचा कि प्रोग्राम अपनी जगह होगा, लेकिन बलसार के लोगों का मुझ पर एहसान है कि 1985 में जिस मोहब्बत से मुझे नवाजा था आज तक उसको हम भूले नहीं हैं। हम उस एहसान मंदी में ज़रूर इनकी यहाँ हाज़िरी देंगे। अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर अता फरमा। वो एक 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 अजीब माहौल था, एक महीना इस अंदाज में गुजरा था। यहाँ माशाल्लाह सारे लोग इतनी मोहब्बत फरमाते थे, शाम में एक तजवीद की दरसगाह कायम होती थी और वह छोटे बड़े लोग इस तरीके से इस्तेफादा किया करते थे। एक साहब आए मुझसे कहने लगे, लतीफ़ा सुना दें, एक साहब आए मुझसे कहने लगे कि साहब हमने अपने ज़माने में तजवीज़ तो पढ़ी है, हमने अपने ज़माने में तजवीज़ तो पढ़ी है, लेकिन एक मुद्दत ज़माना गुजर गया तो अब आपसे तजवीज़ पढ़ने आए। मैंने कहा ठीक है, बेहतर है, ज़रूर पढ़ेंगे, आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। मेरे भाइयों, कुरान का हक है। ये मजाल इस तरह की मजालिस हमें और आपको पैगाम देती है, ये समझाती है कि हम ये समझें कि कुरान करीम को जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल फरमाया है, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम सरकार के यहाँ जब तशरीफ़ लाए हैं तो कुरान करीम की अदाओं के किस कमाल की रियायत करते हुए आपने तिलावत की और सरकार के यहाँ पहुँचाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरबी ज़ुबान आप देखते हैं, किताबें लोग पढ़ रहे हैं, चाहे वो हदीस शरीफ की किताब हो, तफसीर की अरबी की किताबें हों, लेकिन अरबी इबारत खानी में कहीं गुन्ना और मद नहीं है। देखते हैं अरबी इबारत जब लोग पढ़ते हैं वहाँ कहीं गुन्ना और मद नहीं हुआ करता कि ये मद्दे मुत्तसिल है, ये मद्दे मुनफसिल है। ये सिर्फ और सिर्फ कुरान करीम है कि उसमें गुन्ने भी है, उसमें मद भी है, और सिर्फ मंशा उसका ये है, लिखा है लोगों ने कि उसका मंशा ये है कि लोग, चूँकि इंसान अपनी फितरत में कुछ गाने का शौक़ रखता है, कुछ अच्छी आवाज़ को सुनने का शौक़ रखता है और कुछ मिजमान का शौक़ रखता है। आप नहीं देखते हैं कि कुछ वो लोग हैं जो अपने टेंशन को दूर करने के लिए किसी ज़माने में हारमोनियम लेकर बैठा करते थे, अब आप देखते हैं कि वो रक्षे वाला कोई इबारत नहीं है, कोई मजमून नहीं है, लेकिन वो ऐसा म्यूज़िक बता वो सर में। तो हम कभी कभी हम सोचते हैं कि भाई हमारे सर में तो मगज़ा है और मगज़ा है और वो इतना नाजुक है, इतना नर्म है, लेकिन ये जो रक्षे वाला है जो इतना ज़ोर म्यूज़िक बजा रहा है, ऐसा लगता है कि लोहे का मगज़ा है इसका, इसकी तबीयत पे असर ही नहीं हो रहा है, इतना ज़ोर। ये एक इंसान की फितरत होती है। चूँकि इस्लाम दीन फितरत है, इस्लाम ने हमेशा इंसान की फितरत को पेश नज़र रख कर उसको अहकाम का मुकल्लफ किया होता है। चुनांचे जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देखा और सरकार जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो देखा कि लोग हैं जो अपने घरों के बाहर वाले हिस्से में एक मजलिस मुनक़िद करते हैं और उसमें एक गवैया होता है जो इश्किया अशार से लोगों की रूह को तसल्ली देता था, तशफ़ी करता था सबकी। गंदे मजामीन, पाकीज़ा रूह जो अल्लाह ताला ने इनायत फरमाई थी, लोग गंदे मजामीन के ज़रिए वो सारी पाकीज़ियों को मिटाकर उस पर ऊपर सियाह और गंदगियाँ कंदा किया करते थे, ऐसे लोग थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरस आया और फरमाया कि लोगों, तुम जब अच्छी आवाज़ का शौक़ रखते हो तो गंदे मजामीन से ये शौक़ कैसे पूरा करते हो। कुरान करीम का बेहतरीन और पाकीज़ा मजमून, जहाँ अखलाक की इतनी रिफ़त हो, जहाँ इबारतें सिखलाई जाती हो, जहाँ मामला सिखलाए जाते हों, जहाँ छोटे बड़ों की तमीज़ सिखलाई जाती हो, इतने उम्दा मजामीन अगर एक कारी उम्दा अंदाज में तिलावत करता है तो अभी उसकी ज़ुबान से निकला नहीं कि वो लोगों के दिलों की दुनिया बदल दिया करता है।
अभी हमारे जवान तिलावत कर रहे थे, हम इनके इनकी पेशानी पे मुबारकबादी का बोसा देते हैं। बड़ी खुशी हुई कि कॉलेज में रहा एक जवान जो एक रोज किसी दरसगाह में किसी कारी के यहाँ जाके मश्क नहीं किया, लेकिन ये अपनी किस्मत पर जितना नाज करें कम है कि कुदरत ने इनके इनके दिल में कुरान करीम की मोहब्बत रखी है। माशाल्लाह, ये इसकी कदर करें। माशाल्लाह, इन्होंने कदर पहचानी है। जब ये तिलावत कर रहे थे तो मुझे फिर एक तारीख याद आ गई। सन 85 में तो हम यहाँ थे, रमज़ान मुबारक पहला रमज़ान हमारा यहाँ, तरावी पहली हमारी यहाँ थी। दूसरे साल हम तरावी के लिए थाईलैंड जा रहे थे, लेकिन मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में एक बहुत बड़ा सेमिनार था। उस सेमिनार में एक उन्वान मुझे भी दिया गया था, हिंदुस्तान में इल्मे क़िरान, और उस मज़मून पर एक मकाला तैयार करके, चूँकि वो मुल्क भर से कुर्रा आ रहे थे, हर एक को अलग अलग उन्वान दिया था, मौजू दिया था, हर एक अपना मकाला लेकर वहाँ पहुँचा था। हम भी जवा उम्री में थे, हमको भी यहाँ मदु किया था, हम पहुँचे। जब सेमिनार मुकम्मल हो गया तो उसके बाद एक बहुत अच्छी मजलिस मुनाकिद हुई, जिसमें मुल्क भर के बड़े बड़े कुर्रा, शुरफा, अस्हाब कलम, अस्हाब इल्म, और ऐसे लोग जो रोज़ाना 18 घंटे मुसलसल मुताला करते थे, ऐसे लोग उस मजमे में मौजूद थे। मालूम हुआ कि खालिस इल्मी लोग उस मजमे में मौजूद। मजलिस मुनाकिद हुई, अभी मजलिस का आगाज़ हुआ नहीं था, चूँकि हम लोगों को मकाले के उन्वान से मदू किया गया था तो हमें सफ़े उला में जगह दी थी। जब मजलिस लग गई तो एक अल्लाह का बंदा आया, शर्ट पैन पहना हुआ, कोट पहना हुआ, एक ख़ास किस्म की टोपी उसके सर पर थी, मलेशियन टोपी थी, और एक कैमरा ऐसा लटकाया हुआ। अब तो हर जेब में कैमरा है, अब तो खैर ये 1986 की बात कर रहा हूँ। तो एक ऐसा कैमरा लटकाए हुए दाखिल हुआ, और वो अब बिल्कुल मस्ताना चाल से उस मजमे में दाखिल हुआ। हमें हैरत हुई, मुझे आपको सही बतलाएं कि थोड़ी देर के लिए हमें शिकायत हो गई कि इस अल्लाह के बंदे को मजलिस में मौजूद शरफा का ख्याल नहीं है, और ये कैमरा लिया हुआ मजलिस में दाखिल हुआ और इस मस्ताना चाल के साथ दाखिल हो रहा है। इसको तो ज़रूरत थी कि वो अपनी चाल में भी शराफत का सबूत देता, लेकिन बहरहाल वो दाखिल हुआ। जैसे ही वो आए तो वो जो इंतज़ामिया था, इंतज़ामिया के कुछ लोग खड़े हो गए, उनका इस्तकबाल किया, तो हमने समझा कि ये कोई बड़ी शख्सियत है, हालांकि वो जवान उम्र थे। मजलिस शुरू हुई, अब मजलिस के आगाज़ में उस जवान से तिलावत को कहा गया। उस इतनी उम्दा मजलिस का आगाज़ उस जवान की तिलावत से हुआ। भाइयों, हम आपको हकीकत वाकया बतलाएं, एक लफ्ज़ मुबालगे का नहीं है। उस अल्लाह के बंदे ने मलेशियन लहजों में जब कुरान करीम को तिलावत किया, मैं मजमे की आँखों का मुताला कर रहा था, शायद ही कोई आंख मेरे मुताले में ऐसी आई हो जहां से आंसू न बहा हो। हैरत हुई, मुझे ये शौक हुआ कि मुझे इनसे इस्तिफादा करना चाहिए। ये जवान है, चुनांचे उन्होंने, आज किस्मत से हमारे दोनों कारी माशाल्लाह सूरह बलद पढ़ रहे थे, इन्होंने भी तिलावत की। अच्छा, मुझे एक बात इस जवान को हम मुबारकबाद के तौर पर ये भी अर्ज कर दें कि माशाल्लाह इन्होंने जो रुकू लिया था सूरह कहफ से, जिस रुकू की तिलावत कर रहे थे, बड़ी खुशी हुई मुझे। यूँ खुशी हुई कि इस सूरत के जो मवाकिफ हैं, जहाँ आयात हैं, वो आयात मद्दे एवज की आयात हैं, और बहुत बहुत उम्दा माशाल्लाह इन्होंने बहुत सलीके से उन आयात पर वक्फ किया। यहाँ अहले इल्म मौजूद हैं, कुछ कुर्रा मौजूद हैं, और उनको ये बात बतलाने जाएंगे कि हमारे बहुत से कुर्रा वो हैं जो मद्दे एवज की मकदार का ख्याल नहीं करते हैं, वक्फ करते करते ऐसे मौके में एक अलिफ से लंबा मत कर, गफूर और रहीमा इन्नहू काना तव्वाबा। तो कभी कभी हम कहते हैं भाई, इमाम जब नमाज पढ़ाते हैं और इन्नहू काना तव्वाबा लंबा मत करता है, भाई ये मत कौन सा है, ये कहाँ से आ गया इतना लंबा मत। फिर हम तलबा से कहते हैं कि इसको मद्दे ऐलान कहना चाहिए, इसको मद्दे ऐलान कहना चाहिए। ये इसलिए मत कर रहा है कि ये बतला अपने मुसल्लियों को बतलाना चाह रहा है कि किरात खत्म हो गई, अब रुकू में जाना है।
लेकिन इस जवान में सलीका था माशाल्लाह। इस जवान ने हम बराबर नोट कर रहे थे कि जवान मद्दे वस के सारे मौके को बहुत अच्छे निभाते हुए वफ कर रहा था। अल्लाह ताला इनके इल्म अमल में बरकत अता फरमाए, इनके पढ़ने में खूब तासीर रखे। हम इनको उम्मत का बहुत बड़ा सरमाया ख्याल करते हैं, हम इनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हैं। करने के साथ साथ इनको ये बतलाना चाहते हैं कि आप उम्मत की इज्जत हैं, आप उम्मत की इज्जत हैं। आप कॉलेज में रहकर, यूनिवर्सिटी में रहकर, आप बहुत अच्छी कंपनियों में जॉब करके, सर्विस करके इस्लाम के बहुत अच्छे तारुफ का सबब बन रहे हैं। बहुत मुबारक हो माशाल्लाह। हम ये समझते हैं कि इनकी ये तिलावत हमारे उन जवानों के लिए बहुत अच्छा पैगाम है जो कॉलेजेस में हैं, यूनिवर्सिटियों में हैं। हम आपको ये बतला रहे थे कि उस जवान से हमने मिलने का शौक रखा, हमने चाहा कि उनसे हम लहजों के में इस्तिफादा करें। चुनांचे मजलिस ख़त्म हुई और जो है वो जिस होटल में हम लोगों को क़याम दिया था वो उनका कमरा हमारा कमरा आमने सामने था। हमने देर तक हम लोग बैठे रहे, उनसे मुलाकात की, उनसे पूछा, वो हमसे पूछते रहे कि आप कहाँ से हैं, क्या है ये। हमने कहा कि हम थाईलैंड आ रहे हैं। उन्होंने बहुत मोहब्बत से हमसे कहा कि भाई थाईलैंड ही के बगल में मलेशिया है, आप तरावी से फारिग होकर हमारे यहाँ आ जाएं तो मैं आपको खुद नहीं मशकराऊंगा, अपने उस्ताद के यहाँ ले जाऊंगा। ये बतलाना चाह रहे हैं कि देखिए कुरान करीम का जो शौक़ रखेगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि किसी इदारे में शौक रखने वाला है उसी के हिस्से में कुरान करीम जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान करीम को हर एक के लिए रखा है। देखिए अल्लाह के इस बंदे ने मेहनत की तो कितना अच्छा नतीजा हमने देखा। इसी तरह हम आज के हमारे इन कुर्रा को वाकईतन मुबारकबाद पेश करते हैं। इतना जाजिब अंदाज में हम देख रहे थे कि इतने उम्दा अंदाज में एक एक आयत को तिलावत कर रहे थे। उनकी तिलावत तस्बीह का एक ऐसा दाना था कि तस्बीह के एक दाने की कीमत भी हम नहीं चुका सकते थे। ऐसी पूरी तस्बीह इनके हिस्से में थी माशाल्लाह। बहुत मुबारक हुआ, अल्लाह ताला आपके इसमें खूब बरकत अता फरमाए। मेरे भाइयों, जब कोई कुरान करीम की राह इख्तियार करता है तो कुरान करीम उसकी तारीख बदल दिया करता है। हामिले कुरान का लेबल किसको मिलता है, हामिले कुरान का सर्टिफिकेट किसको मिलता है, जो कुरान की राह अपनाता है। आप अगर इस्लामी तारीख का मुताला करेंगे तो आपको अंदाज होगा कि सैकड़ों नहीं हजारों मिसालें ऐसी मिलेगी कि अभी कुरान करीम की राह इख्तियार की नहीं, अपनाई नहीं, कि उनका नाम बदल गया, उनका तारुफ बदल गया, इनका सिंबल बदल गया। मुझे यहाँ बैठे बैठे याद आ रहा था कि मदीनतुल मुनव्वरा के बहुत बड़े इमाम, एक इमाम नाफे गुजरे हैं, जो बहुत बड़े इमाम, ये इमाम नाफे रहमतुल्ला अलैह किसी के यहाँ गुलामी करते थे। वो गुलामी का जमाना था, गरीब घरानों के लोग अपने बच्चों को मालदारों के यहाँ गुलाम के हिस्से से बेच दिया करते थे। फिर वो बच्चा पूरी जिंदगी उसके यहाँ गुलामी करके अपनी आधी रोटी खा लेता था, अपने रोटले का इंतज़ाम कर लेता था, खिचड़ी का इंतज़ाम कर ले, इसी तरह उसकी ज़िंदगी बसर होती थी। ये इमाम नाफ़े रहमतुल्लाह अलैह इसी तरह बिल्कुल गरीब घराने का जवान, और उनके वालिद ने उनको किसी के यहाँ गुलामी के लिए बेच रखा था। वो किसी के यहाँ गुलामी कर रहे थे, जौन इब्ने शऊब लैसी के वो गुलाम थे, तो वो गुलामी कर रहे थे। लेकिन जब कुदरत को किसी की ज़िंदगी और किसी के तारुफ में जब इनकलाब मंजूर होता है तो वो लम्हों में दुनिया बदल दिया करता है। वहाँ कुन फ़यकुन का मसला है। अल्लाह के एक बंदे को तौफीक होती है और वो इस गुलाम को उसके आका से आज़ाद कराता है। आका से कहा कि इसकी कीमत हम चुका देते हैं, इसको आज़ाद कर दिया जाए। इमाम नाफ़े रहमतुल्लाह अलैह को आज़ाद कर दिया। फिर उन्होंने इल्मी दरसगाहों की राह अपनाई, नेक और जो है वो पाकिज़ा कुलूब असातिदाए किराम की सोहबत इख्तियार की, उनके दर की गुलामी की। नतीजा क्या होता है, नतीजा क्या होता है, ये अरब नहीं है, ये अजमी है, लेकिन आज तक सदियां गुजर गई, क्या अरब क्या अजम, सारे लोगों ने इस गुलाम को किरात का इमाम तस्लीम किया। कहाँ गुलाम था, कौन तसव्वुर कर सकता था
कि एक गुलामी में रहा जवान वो इतनी किस्मत पा सकता है, इतनी इज्जत उसको अल्लाह उसके हिस्से में फरमा सकते हैं, कौन तस्वूर करता था। और मेरे भाइयों और आगे सुनिए कि कुदरत ने कुरान करीम की राह इख्तियार करने पर क्या दौलत उनके हिस्से में फरमाई। लिखा है उनके हालात में कि वो जब तिलावत करते थे तो कुरान करीम उनकी ज़ुबान से जैसे जारी होता था, मुश्क की खुशबू आती थी। लोग पूछते रहे उनसे, मालूम करते रहे कि आप कौन सी खुशबू इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने कहा जिंदगी में कभी खुशबू को छुया तक नहीं, कभी जब कभी इस्तेमाल नहीं किया। तुम्हें कहा क्या बात है, आपके मुंह से हमेशा मुश्क की खुशबू आती है, ये किससे पूछा जा रहा है। एक गुलाम खुद से पूछा जा रहा है। और फिर वो जवाब में कहते हैं कि क्या करें, बहुत पूछने की वजह से एक राज फाश करना पड़ रहा है। कहा राज ये है कि एक मर्तबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में ज़्यारत होती है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसके बाद इख्तलाफ है, दो बातें कही गई है, या तो ये कहा गया कि आपने हमारे मुंह से अपना दहाने मुबारक लगा कर तिलावत फरमाया, उस वक्त से सरकार ने अपने दहाने मुबारक, अपने मुंह मुबारक को हमारे मुंह के साथ लगा के तिलावत फरमाया, उसी वक्त से मुश्क की खुशबू जारी। बाज़ों ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब मुबारक मेरे मुंह में रखा है, उसी वक्त से ये खुशबू जारी। मेरे भाइयों कैसे ये किस्मत बदलती है, कुरान करीम की राह जब आदमी अपनाता है तो ये किस्मत बदलती है। इतनी खुशी हो रही थी, अल्लाह से दुआ कर रहे थे कि अल्लाह ताला आपका करम है, आपका एहसान है कि आपने कुरान करीम से हमारा रिश्ता कर रखा है, आपने ऐसी नस्बतों से नवाजा है, हम आपसे भीख मांगते हैं मजलिस के बरकत से कि अल्लाह इस रिश्ते से कभी इनकता ना हो, हमारी कोताहियों की वजह से कभी हमें इससे महरूम न फरमा। बहुत उम्दा रिश्ते हैं भाइयों। अगर अल्लाह की फहरिस्त में, हामिल कुरान की फहरिस्त में हमारा नाम दर्ज हो जाए तो इससे बढ़कर किस्मत क्या हुआ करती। एक बहुत बड़े इमाम इसी तरह गुलामी के अंदाज के गुजरे हैं, इमाम हमजा। इमाम हमजा रहमतुल्लाह अलैह कूफा के बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, वो भी किरात के बड़े दर्जे के इमाम। उनके हालात में बहुत बड़े बड़े लोगों ने ये बात लिखी, बहुत बड़े बड़े लोगों ने, अस्माउर रिजाल की जो किताबें हैं उसमें उनके बाब में ये वाक़या लिखा है। इमाम हमजा एक मरतबा सर सद्दे में अपनी पेशानी को रगड़ते हुए अल्लाह की बारगाह में हजारों कतार रो रहे थे। उनका एक शागिद सुलेम पहुंचता है और देखा कि उस्ताद हजारों कतार रो रहे हैं, ऐसा लगता है कि उस्ताद के यहाँ कोई मुश्किल है या कोई परेशानी है जिसकी वजह से उस्ताद अल्लाह की बारगाह में हजारों कतार रो कर दुआ कर रहे हैं। उन्होंने इमाम से मालूम किया कि क्या परेशानी है, क्या हम आपका दुख सुन सकते हैं, आपके दुख में शरीक हो सकते हैं। इमाम ने फरमाया कि नहीं, कोई दुख नहीं है, लेकिन वाकया ये है कि गुज़श्ता रात मैंने एक ख्वाब देखा कि अल्लाह की बारगाह सजी हुई है, मैदान महशर कायम है। इमाम हमजा फरमा रहे हैं कि मैदान महशर कायम है और अल्लाह का एक मुनादी ये सदा लगा रहा है कि जो हामिलीन कुरान हैं वो सारे लोग एक तरफ हो जाए, उनकी एक सफ़ बन जाए, उनके एक क्यूब लाइन हो जाए उनकी। कहा जब हामिलीन कुरान का ऐलान हुआ तो हमने समझा कि हम भी ज़िंदगी तक अल्लाह के कुरान की खिदमत करते रहे हैं तो हम भी उस लाइन में खड़े हो जाएं। चुनांचे हमने दो कदम चलकर हम उस लाइन में खड़े होने के लिए गए, लेकिन अचानक फिर ये निदा आती है कि इस सफ़ में वही खड़ा होगा जो अल्फाज़े कुरानी के हामिल होने के साथ साथ अहकामे कुरानिया का आमिल भी रहा हो। कहा जब ये आवाज़ आई तो हम वहाँ रुक गए और हमारा कदम वापस होने लगा। कहा हमारी हिम्मत नहीं हुई, कहा अल्फाज की तो हमने तिलावत की है लेकिन अहकाम के बाद में कैसे दावा कर सकते हैं। तो कहा कि हमारा कदम वापस हो गया। अभी कदम वापस हुआ नहीं था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से एक मुनादी फिर निदा दे रहा है कि हमज़त इब्न हबीब अज़्ज़ियात, हमज़त इब्न हबीब अज़्ज़ियात, वो कहाँ है, वो इस लाइन में खड़े हो जाए। इमाम हमजा का नाम मैदान महशर में पुकारा जा रहा है। इमाम हमजा फरमा रहे कि जब हमारा नाम पुकारा तो हम बहुत तेज़ी से लपके, देखा
कुछ फरिश्ते हैं जो मुझे लिए जा रहे हैं, और ऐसे ऐसे मराहिल से हमारा गुजर हो रहा है। कितनी खूबसूरत और कैसे सजे हुए मिंबर हैं, मेहराब हैं, और वहाँ से हम एक लंबा वाकिया तहजीबुल कमाल में उसको जिक्र किया है। जो अरबाब इल्म है वो तहजीबुल कमाल को जानते होंगे, वो इसमें देख सकते हैं इसको। चुनांचे बिल्कुल अखीर खैर इमाम हमजा सल्लल्लाहु रब्बुल इज्जत ने कहा कि कुरान करीम की तिलावत करो, एक सूरत सूरा नाम को तिलावत किया आपने और फिर दूसरी सूरत अल्लाह ताला ने फिर आपसे, बहरहाल अखीर में ये लिखा है कि इमाम हमजा रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने करीब बुलाया, यहाँ करीब आ जाओ। इमाम हमजा करीब होते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको गले लगाया, और एक माँ अपने बेटे के सर पर जैसी शफकतों से हाथ फेरा करती है, अल्लाह ताला ने इमाम हमजा रहमतुल्लाह अलैह के हाथ के सर पर इसी अंदाज में हाथ फेरा। इमाम फरमाते हैं कि अल्लाह की शफकतों को कि हम ताब नहीं ला सके, और फिर अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होता है, जो ऐलान मुझे इस मजमे को ख़ास करके सुनाना है, कहा ऐ हमजा तुम लोगों को हमारी तरफ से लोगों को ये मुजदा सुना दो, ये खुशखबरी दे दो लोगों को कि ऐ लोगों ये मोहब्बत सिर्फ इमाम हमजा के साथ ख़ास नहीं है, मेरे कलाम से जिसका भी रिश्ता होगा, मेरे कलाम की जिसने भी खिदमत हो की होगी ज़िंदगी भर, मेरे कलाम को जिसने पढ़ा होगा और जिसने पढ़ाया होगा, जिसने याद किया होगा, जो उसकी इशात में अपनी ज़िंदगी गुजारेगा, उन सभी से मेरी मोहब्बत का अंदाज़ यही रहेगा। हम आप नेक कुलूक भाइयों और बुज़ुर्गों को मुबारकबाद पेश करते हैं कि रात में इतनी ताखीर हो गई है, इतनी देर तक सिर्फ और सिर्फ आप पूरा कान बनकर, हम देख रहे थे मजमे का, हम मुताला कर रहे थे कि मजमे का हर फर्द पूरा कान बना हुआ था, वो अपना वजूद जैसे भूल गया था, वो कुरान करीम में खो गया था, और वो कुरान करीम की इन किरातों का ऐसा लुत्फ उठा रहा था। मुबारक हो, बहुत मुबारक हो, ये हमारी सआदत है, हमारे लिए शर्फ है। हम इस तरह की सआदत को और इन घड़ियों को अपने लिए जरिए निजात ख्याल करते हैं इंशाअल्लाह, थुम्म इंशाअल्लाह कि अल्लाह की बारगाह में कोई ना कोई ऐसी सआदत तो हमारे लिए जरिए निजात साबित हो जाएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला कबूल फरमाए हमें आप बुज़ुर्गों की खिदमत में, और जिन लोगों ने इस मजलिस को मुनक़िद करने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है, उन सब भाइयों की खिदमत में दिल की तमाम तर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ, और मैं अहले बलसार का फिर एक मरतबा शुक्रिया अदा करता हूँ, वो पुरानी मोहब्बतों की कदर करता हूँ। अल्लाह ताला वाकईतन वो हमारी ज़िंदगी का एक पहला ही मौका था, और अंदाज़ नहीं था कि यहाँ हमारे लिए कुलूब में इतनी जगह बनेगी, इतनी जगह बनी, और कुछ ख़ानदान ने तो कुछ इस अंदाज का, बल्कि मुझसे ये कहा गया था कि आप इससे बड़ी टीम अगर लाना चाहे तो उन सबको बुला लें, हम सबका इंतज़ाम करेंगे। एक और हमने अपने साथियों को सुनाया कि ये बलसार के लोगों की खूबी थी कि जब हम यहाँ आए और हमने जब पहली तरावी सुनाई तो बाद में बाज़ लोगों ने कहा, चूँकि हम तेज़ रफ्तारी से नहीं पढ़ते, हम तेज़ रफ्तारी से नहीं पढ़ते, हम सुस्त रफ्तारी से पढ़ते, लेकिन बलसार के लोगों की खूबी थी माशाल्लाह कि वहाँ यहाँ के ज़िम्मेदारों ने, बड़े लोगों ने दूसरे ही रोज़ हमसे कहा कि अगर आप इससे भी इत्मीनान से पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं हमारी तरफ से। कोई एक ऐसे वक्त में जब दुनिया 5 मिनट जहाँ तरावी जल्दी होती है वहाँ दौड़े भागे चली जाती है, और कुरान करीम का एक महीना, साल भर में एक महीना आता है जिसकी कदर पहचाननी चाहिए थी, लेकिन हमारे बंदे हमारे भाई हैं जो किसी मस्जिद में अगर तेज़ रफ्तारी से, जहाँ कुरान करीम के सारे हकूक़ की पामाली होती हो और इस तरह की तिलावत की जाए जिससे मानी बदल जाते। आप देखिए अभी अभी बैठे बैठे मुझे एक लतीफ़ा याद आया, मैंने कहा हमारे लोग समझते नहीं हैं कि ज़रा सा लफ्ज़ बदलने पर मानी में क्या फ़र्क आता है, मानी में क्या तब्दीली आती है। आप देखिए उर्दू ज़ुबान में किसी ने मुझे भेजा था, मैंने कहा भाई हाँ ये अच्छी बात कही, कहा कि इतवार का रोज़ था, एक शौहर ने अपनी बीवी से कहा कि आज इतवार है कपड़े धो दो। आप जानते हैं कि अब ये माहौल होने लगा है कि इतवार को मतबक की छुट्टी हुआ करती है,
और बड़े बड़े रेस्टोरेंट आबाद होते हैं, ये एक मिजाज बनने लगा। ऐसे वक्त में एक शौहर अपनी बीवी से कहता है इतवार के रोज़ कि भाई कपड़े धो दो। बीवी ने जब ये सुना तो उसके तेवर बदल गए। उसके तेवर कहा इतवार का रोज़ है और कपड़े धोने के लिए क्या? जब उसके बदले तेवर को शौहर ने देखा और पढ़ लिया कि मिजाज में गर्मी आनी शुरू हो गई है, तो कहा कि कपड़े धो दूं? कहा कि आज इतवार है कपड़े धो दूं? तो वो गुन्ना कर दिया। देखो पहले बगैर गुन्ने के था धो दो, और अब जरा सा गुन्ना धो दूं, देखो पूरा मफहूम बदल गया है। अब ऐसा फरमाया कि फिर तो फौरन कहा कि हाँ जरूर बीवी ने कह दिया। तो भाइयों ये कुरान करीम की नज़ाकत को तो क्या कहिए। ये जवान जब पढ़ रहे थे हमने देखा ये माँ नबग पर इन्होंने जो वक्फ़ किया था बहुत सही वक्फ़ किया था, हमें उसकी कदर हुई। और मुझे फौरन एक मसले की तरफ मेरा जहन मुंतकिल हुआ कि ये कुर्रा जानते हैं कि वल्लैलीदा यसर की राह को वक्फ़ करते हुए पुर भी करते हैं, बारीक भी करते हैं, हालांकि उसूल कहता है कि पुर होनी चाहिए लेकिन यसरी की असलियत की वजह से उसको बारीक होना चाहिए। नबग भी अपने असल में नबगी है, यहाँ से यह हजफ हो गई। अब मसला यह है कि जब वक्फ करेंगे तो गैन में तफखीम का कौन सा मर्तबा रहेगा? अगर नबग है तो गैन का माकबल साकिन है, उसका माकबल मफ्तू है, दूसरे दर्जे की तफखीम होनी चाहिए। लेकिन नबगी चूंकि असल है तो असलियत की रियायत में चौथे दर्जे की तफखीम होनी चाहिए। ऐसे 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 निकात हैं माशाल्लाह। किरात ऐसा फ़न है। खैर बहरहाल हम गुफ्तगू को ख़त्म कर रहे हैं, अल्लाह ताला हमारे इसमें बैठने को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम इस मजलिस की बरकत से दुआ करते हैं कि वो हमारे मरहूमीन की बाल बाल मग़फ़िरत फरमाए। जो लोग बेचारे उस ज़माने में कुरान करीम की नस्बत पर हमसे इतनी मोहब्बत कर रहे हैं, वो आज जब हम यहाँ पहुँचे हैं इतने साल बाद, 35 साल बाद इस मस्जिद में हम कुछ पढ़ने का मुझको मौका मिला है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह वा आखिर दावाना।